ये है डिजिटल माइक्रोवेव। ये क्या बॉम्ब और अनार का सामना कर सकता है? सबसे पहले हम एक बॉम्ब को डिजिटल माइक्रोवेव के सामने रख देंगे और देखेंगे कि ये लॉक तोड़ पाएगा या फिर नहीं। ये तो फट गया, ये तो कुछ नहीं कर पाया, लेकिन क्या दिवाली में जलाने वाले ये अनार माइक्रोवेव का लॉक तोड़ पाएंगे या फिर नहीं? आइए देखते हैं कि अनार ये लॉक तोड़ पाएंगे या फिर नहीं। ये लेकिन अनार ने ये काफी हद तक जला दिया है, लेकिन आइए देखते हैं कि अनार ने लॉक तोड़ दिया है कि नहीं। लेकिन अनार ने लॉक वाले हिस्से को पूरा का पूरा जला दिया है, तोड़ा नहीं है। इससे पता चलता है डिजिटल माइक्रोवेव कितना सेफ है।